आज हम लोग मैं और सावरी हम लोग यहाँ पर बैठे हैं। एक डायरेक्टर एक्टर कॉन्वर्सेशन के लिए हम लोग बैठे हैं। क्योंकि हमने एक फ़िल्म बनाई है, एक शॉर्ट फिल्म बनाई है टाइपराइटर करके, जिसको मैं अगर बहुत ही कम शब्दों में बोलूँ तो टाइपराइटर इज़ अ पैरानॉर्मल अकाउंट ऑफ a young writer who is going through a problematic relationship, and this antiquated self-typing typewriter comes into her life and it changes her life forever. तो एक ये बेसिक जो एक सिनॉप्सिस है फिल्म का वो ये है। और अगर आपको थोड़ा बहुत एक वेबसाइट भी है जो कि www डॉट थिंकिंग सॉरी www.typewritershortfilm.com जो कि वेबसाइट है, जो पूरा टीम के बारे में आप पढ़ सकते हैं उसके बारे में। तो मैं ये कॉन्वर्सेशन मैं इसलिए करना चाहता था कि काफ़ी सारे ऐसे सवाल हैं जो कि मैं चाह रहा था कि लोगों के सामने आए इस फिल्म को लेकर। सबसे पहले तो मैंने सावेरी का चयन क्यों किया इस फिल्म का। मैं काफ़ी सारे एक्ट्रेसेस को मैं देख रहा था इस फिल्म के लिए, और मैं चाह रहा था कि कोई नामी गिरामी अगर चेहरा इस फिल्म का भाग बने तो शायद फिल्म को थोड़ा फ़ायदा होगा। तो इसलिए मैं काफ़ी सारे जो जो थोड़े नामी चेहरे थे उनसे बात कर रहा था मैं। बट किसी ना किसी कारण से चीज़ें वर्कआउट नहीं कर रही थी। और तब मैं काफ़ी फ्रस्ट्रेटेड हो रहा था, क्योंकि मैं इस फिल्म की शूटिंग में जल्द से जल्द करना चाह रहा था। एकदम पैंडमिक के कारण चीज़ें काफ़ी मुश्किल थी, क्योंकि मैं इसको कांस के लिए भेजना चाह रहा था, इसलिए मैं जल्द से जल्द इसको शूट करना चाह रहा था। और तब जब चीज़ें दूसरी एक्ट्रेसेस के साथ चीज़ें वर्कआउट नहीं कर रही थी, तब मैंने दिल्ली में मैंने एक्सप्लोर करना शुरू किया कि क्या मुझे दिल्ली से कोई ऐसा चेहरा मिल सकता है जो कि शायद बहुत एक्सपीरियंस ना हो, लेकिन उसकी कैपेबिलिटी और स्किल लेवल में वो इस फिल्म को पूरी तरीके से जस्टिफाई कर सकती है। तब मैंने थिएटर ग्रुप्स के जो सोशल मीडिया साइट्स हैं उनको मैंने एक्सप्लोर करना शुरू किया। और तब अस्मिता खैर मैं बहुत अच्छी तरह से अस्मिता के बारे में जानता था, क्योंकि अरविंद गौड़ जी का ग्रुप है और काफ़ी सालों से काम कर रहा है, लेकिन मैं इस ग्रुप में किसी को मैं नहीं जानता था। तो जब मैंने अस्मिता को एक्सप्लोर करना शुरू किया, उनके सोशल मीडिया साइट्स को मैंने एक्सप्लोर किया, तब सावेरी का सोशल मीडिया पेज मेरे सामने आया। और सावेरी का कुछ एक लुक था उसके फेस में, वो मुझे बहुत पसंद आया, जो कि लुक मैं इंस्टेंटली मैं चाह रहा था कि उस तरह का लुक जो एक लड़की का जो लुक है वो फिल्म में मुझे मिले। तो प्राइमरीली उस लुक के बेसिस में मैंने सावेरी को मैंने फेसबुक में मैंने कांटेक्ट किया, और इमीडिएटली इंस्टेंटली सावेरी ने मुझे रिप्लाई बैक किया, और मैंने उसको स्क्रिप्ट भेजा और उसने हाँ बोल दिया। तब तक मुझे नहीं मालूम था व्हाट आई एम गेटिंग इनटू, क्या ये सही डिसीजन है गलत डिसीजन है, क्योंकि मतलब सावेरी का बैकग्राउंड मुझे मालूम था कि उसका थिएटर बैकग्राउंड है, लेकिन उसकी एक्टिंग कैपेबिलिटीज़ क्या है मुझे कुछ नहीं मालूम था। बट क्योंकि उसका एक लुक बहुत अच्छा था और मुझे ऐसा लग रहा था कि क्योंकि वो थिएटर से है तो कुछ ना कुछ तो मैं करवा लूँगा सावेरी से, इतना मुझे विश्वास था। तो इस तरीके से सावेरी का चयन हुआ इस फिल्म में, और दैट्स हाउ शी केम इनटू द फिल्म। तो मैं अब सावेरी से मैं कुछ सवाल करूँगा ये जानने के लिए कि सावेरी का जो पूरा एक्सपीरियंस है इस फिल्म में वो कैसा रहा, और सावेरी के बैकग्राउंड के बारे में हम लोग थोड़ा बात करें, क्योंकि सावेरी का एक बहुत ही रिच थिएटर बैकग्राउंड रहा है। तो ऐसी काफ़ी सारी अच्छी जानकारियाँ हमें मिलेंगी जिससे दूसरे लोगों को भी फ़ायदा होगा। सो सावेरी, मैं उस पॉइंट से मैं स्टार्ट करना चाहता हूँ कि जिस पॉइंट से अच्छा, सावेरी ने एक बहुत अच्छी एक इंटरनेशनल फिल्म है भोर करके, उसमें भी उसने मेन लीड का काम किया है और बहुत अच्छी फिल्म है। अगर आप लोग को मौका मिले तो MX प्लेयर में वो फिल्म चल रही है, और काफ़ी अच्छी फिल्म है, और मुझे लगता है कि हम सबको वो फिल्म देखनी चाहिए, क्योंकि पानी के ऊपर है वो फिल्म। तो सावेरी, जब जब मैंने आपको व्हाट्सएप मैसेज भेजा, हम लोग उस पॉइंट से स्टार्ट करते हैं। तो आपने एकदम इंस्टेंटली आपने जवाब दिया। आपकी क्या एक्सपेक्टेशंस थी और आप किस फ्रेम ऑफ माइंड में थी उस वक्त जब आपके पास मेरा मैसेज आया और आपने डिसाइड किया कि अच्छा चलो एक इंक्वायरी आई है तो इस इंक्वायरी को एक्सप्लोर किया जाए?
बेसिकली मुझे पता नहीं था कि आपने मुझे मैसेज भेजा है, मेरे पेज पे भी और मेरे मेल पे भी वो मेरी टीम ने हैंडल किया था। तो सडनली उन लोगों ने मेरी पिक्चर्स आपको भेजी, तो उन्होंने बोला कि इस नंबर पे व्हाट्सएप करना है, एक बार कर दो। तो मैंने किया, मुझे कुछ नहीं पता था उस समय। फिर मुझे स्क्रिप्ट आई, मैंने स्क्रिप्ट पढ़ी तो आई थॉट कि कुछ डिफरेंट है, ट्राई करते हैं। क्योंकि ऐसी चीज़ें बहुत कम होती है आज के टाइम पे, कमर्शलाइजेशन ज़्यादा है, तो साइकोलॉजिकल जो ड्रामा है, एक किसी का इनर थॉट, इनर स्ट्रगल, वो इतना पोर्ट्रे करती ही नहीं है हमारी सिनेमा आज के टाइम पे। बट मुझे कंसेप्ट बहुत अच्छा लगा आपका। मैंने ये कंसेप्ट बहुत ज़्यादा हॉलीवुड में देखा है, इंडिया में इतना नहीं है अभी। तो वो होता है कि आपको एकदम से अट्रैक्ट करती है कोई स्क्रिप्ट, तो सडनली मुझे लगा कि कुछ नहीं करना, हाँ बोलना है एकदम से, तो मैंने हाँ बोल दी तभी आपको। अच्छा, आपने गूगल किया जानने के मैंने लिए कि कुछ नहीं अच्छा, किया। आपने कुछ नहीं किया? नहीं, मुझे बस होता है कि स्क्रिप्ट से मतलब होता है। स्क्रिप्ट मुझे लगा कि बहुत अच्छी है और इसकी डायरेक्शन, इतनी अच्छी स्क्रिप्ट है तो डायरेक्शन कैसी होगी, तो आई थॉट कि चलो करते हैं। अच्छा, आप एज एन एक्ट्रेस, अच्छा ठीक है, इस सवाल पे हम बाद में आते हैं। सबसे पहले कि अपने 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 बारे में बताओ, अपने अपने बैकग्राउंड के बारे में बताओ। जहाँ तक मुझे मालूम है कि आपने बचपन से आपने थिएटर करना शुरू किया है। अपने बचपन से आप जो पूरी जो जर्नी रही है अब तक, उसके बारे में हमें बताइए। मैं अस्मिता थिएटर ग्रुप के साथ बचपन से ही काम कर रही हूँ। तो मैं पहले 3 महीने की थी जब मेरा पहला स्टेज प्ले था, रक्त कल्याण, गिरीश कर्नाड जी का। तो उधर से मेरी जर्नी शुरू हुई। इंडिया में जितनी भी चिल्ड्रन वर्कशॉप्स होती हैं, चाहे एनएसडी की टाई वर्कशॉप हो, श्री राम सेंटर की हो, सब मैंने की वो। तो वो होता है ना कि हमने अस्मिता का बचपन में नहीं किया था। एक बिजनेसमैन होता है, वो अपने बच्चों को पहले बाहर भेजता है कि स्ट्रगल करके आए, देख के आए दुनिया क्या है, क्योंकि घर में अगर करेगा तो उसको इतना ग्रोथ नहीं मिलती। तो वही हुआ, हमने पहले वो किया, फिर 2017 में अस्मिता में हमने प्रोफेशनली ज्वाइन किया। तो वहाँ से हम क्लासेस ले रहे थे एज अ स्टूडेंट, प्लेस करने लग गए। वही प्ले जो मैंने 3 महीने में किया था, वो मैंने 2007 में दोबारा किया। एंड उसके बाद धीरे धीरे होता गया। एंड 2011 में हम टीचर की तरह फैकल्टी में होने लगे, जूनियर फैकल्टी थे। अच्छा, जब आप बचपन, मतलब 3 महीने से आप थिएटर कर रही हैं, मतलब 3 महीने में तो हमें मालूम ही नहीं होता है कि हमें क्या करना है, जी हाँ। और आप 3 महीने से आप थिएटर कर रही हैं। तो मतलब उस वक्त, मतलब थिएटर क्या है तुम्हारे जहन में, क्या था? मतलब वो एक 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 जो छवि होती है, मतलब क्या आपको मालूम था कि आप क्या कर रही हैं? मतलब ये एक रियलाइजेशन था कि मतलब अच्छा, मतलब आप इस माहौल में हैं तो करना है तो कर लिया, नहीं, ऐसा था? मेरे पेरेंट्स दोनों इसी बैकग्राउंड से हैं। मामा म्यूज़िक डायरेक्टर हैं, पापा थिएटर डायरेक्टर। तो इवन मामा जब प्रेग्नेंट थी तो भी वो शोज़ करती थी, तो शायद हमें इंटरनली वो चीज़ें आई हैं। तो हमें बहुत कैची लगती थी सारी चीज़ें। हम बचपन से इसी कल्चर में डेवलप हुए। हमारे मतलब फैमिली में इस कल्चर का कोई नहीं है, सब लोग टीचर्स हैं, आर्मी में हैं, डॉक्टर्स हैं। बट पेरेंट्स मेरे डिफरेंट निकले, तो शायद उनकी वजह से हमारा विजन चेंज हुआ। एंड मुझे आफ्टर 12th आई वांटेड टू बी अ साइकोलॉजिस्ट। बट उसके बाद धीरे धीरे मेरे को हुआ कि नहीं, कुछ छूट रहा है लाइफ में, तो वो छोड़ा एकदम से और इंग्लिश लिटरेचर पे गई मैं। मैंने अपनी बीए उसी से की है। तो उसमें लिटरेचर पढ़ते पढ़ते थिएटर पढ़ा, बहुत कुछ पढ़ा, वर्ल्ड का पूरा थिएटर, सिनेमा देखा, सब किया। तो उसके बाद लगा कि नहीं, यही डायरेक्शन है, शायद इसी के लिए बने हैं। तभी, क्योंकि जब हम पढ़ाई करते थे, मुझे और मेरी सिस्टर को कुछ याद नहीं होता, तो हम स्क्रिप्ट की तरह उसे याद करने की कोशिश करते थे। तो मेरी मम्मा वही बोलती थी कि स्क्रिप्ट की तरह बनाओ, और हमें तुरंत याद हो जाता था। तो आप एक अच्छी स्टूडेंट थी, मतलब मार्क्स वगैरह अच्छे आते थे? हाँ जी। अच्छा। अच्छा, बिना पढ़े आ जाती थी। बिना पढ़े ही आ जाते हाँ थे? जी। अच्छा, 12th पढ़ने की क्लास में जरूरत मैंने नहीं कुछ नहीं पढ़ा था, हमने बस थिएटर किया, मेरी सिस्टर और मैंने। 83% आ गए थे। वाह, ओके। हाँ। हम क्लासेस भी अटेंड नहीं करते थे, क्योंकि उस समय थिएटर का इतना ज़्यादा क्रेज़ हो गया। आप जब अपनी टीनेज में आते हो तो आपको होता है कि बाहर निकले, और जिस चीज़ से आपको ज़्यादा क्रेज़ होता है तो आप पूरी दुनिया उस साइड कर देते हो, चाहे फैमिली हो, कुछ भी हो, स्टडीज़ भी साइड कर देते हैं, आप उस चीज़ पे ज़्यादा जाते हो। मैंने डांस तक, मैं कथक डांसर थी, मैंने वो भी छोड़ दिया थिएटर के लिए, क्योंकि मुझे इतना क्रेज़ है थिएटर का। लेकिन जैसे कथक है, कथक तो अगर आप कथक डांसर, जैसे आप बोल रहे हैं कि आपने छोड़ दिया तुमने, है ना? तो अगर तुम एक अच्छी कथक डांसर होती तो वो तो एक कंट्रीब्यूट करता ना, आप तुम्हें एक अच्छा एक थिएटर पर्सन बनने के लिए, तो उसको छोड़ा क्यों? एक रीज़न ये भी है कि थिएटर पे ज़्यादा टाइम देना था। दूसरा रीज़न ये कि जिनकी वजह से मैंने शुरू किया था, जो मेरी गुरु थी, उनकी डेथ हो गई थी। अच्छा। तो वो चीज़ मेरे अंदर इतनी बस गई कि जिन्होंने सिखाया, जिन्होंने पहला कदम रखना सिखाया, उनके बिना कुछ नहीं हो सकता। तो वो शायद हर्ट था, जिसकी वजह से मैं आगे कंटिन्यू नहीं कर पाई। एंड टाइपराइटर में पहली बार मैंने उस टाइम के बाद डांस किया है,
तो मैंने बीच में पूरा छोड़ दिया था। शायद वो इमोशनल ट्रॉमा होता है या कुछ भी होता है उस वजह से। ओह अच्छा। अच्छा, आपकी जो अपब्रिंगिंग रही है वो नॉर्मल नहीं बोलूँगा मैं, है ना, क्योंकि हाँ नॉर्मल किसी भी लहजे से नहीं है। मतलब तुम 3 महीने की उम्र से तुम थिएटर कर रही हो, तो ऑब्वियसली मतलब इस तरह की अपब्रिंगिंग बहुत ही एनरिचिंग अपब्रिंगिंग है ना। मैं वो एक तरीके से वरदान भी हो सकती है और अभिशाप भी हो सकती है ना। मैं बोल रहा हूँ मैं, हाँ मतलब अभिशाप नहीं है, वरदान ही है। बट अभिशाप में उस पर्सपेक्टिव से बोल रहा हूँ कि अक्सर जब हम लोग बॉम्बे में हम लोग एड फिल्म्स वगैरह करते थे ना, तो काफ़ी सारे छोटे छोटे बच्चे ऑडिशन के लिए आते थे, बहुत छोटे छोटे बच्चे। और मेरी एक पुराना एक काफ़ी मशहूर बाल कलाकार हुआ करता था, जो कि बहुत आर्ट्स में आता था वो लड़का, है ना। तो मैं एक दिन उससे मैं असिस्टेंट डायरेक्टर था तब एक ऐड के लिए, तो मैं उससे बात कर रहा था। तो मैं बोला था कि तुम कौन से क्लास में पढ़ते हो, तो उसने बताया कि मैं इस क्लास में पढ़ता हूँ। तो बोलता है कि लेकिन मेरे स्कूल जाने का टाइम नहीं मिलता है। मैं बोला अच्छा क्यों? क्योंकि मैं आधे टाइम तो ऑडिशन देता रहता हूँ, मैं आधे टाइम ऑडिशन देता रहता हूँ, फिर आधे टाइम शूट होता रहता है, स्कूल जाने का टाइम नहीं मिलता है, मेरे दोस्त नहीं बन पाते हैं। तो मैं कभी कभी मैं बहुत होता है ना, फ्रस्ट्रेट हो जाता हूँ। मतलब इस तरह से एक छोटा सा बच्चा, मतलब हार्डली 10-11 साल का बच्चा होगा, तो मैं वाकई मतलब कि मैं देखा कि और उसके पेरेंट्स ने उसको पूरी तरीके से इसमें घुसा दिया है ना। और एक तरीके से वो अपने पेरेंट्स का, अपने फैमिली का ब्रेड विनर बन चुका है वो, है ना। और एड्स में काम करके आपको अच्छा खासा पैसा मिलता है, तो ऑब्वियसली अगर वो एड्स करने बंद कर देगा तो उसकी फैमिली के लिए प्रॉब्लम हो जाएगा, है ना। तो मैं उस पर्सपेक्टिव से बोल रहा हूँ कि कहीं ना कहीं कभी ना कभी मतलब कि एक तरीके से एक बहुत ही एनरिचिंग प्रोसेस है, लेकिन कहीं ना कहीं वो कई सारी चीज़ों के लिए प्रॉब्लम भी क्रिएट कर सकता है। तो तुम्हारा क्या नज़रिया है इसमें? बेसिकली हमारा प्लस पॉइंट था, हमें ऐसा नहीं हुआ 10th क्लास तक मम्मा ने, हमारी पापा ने भी बोला हुआ था कि ऐसा हॉबी और एक्टिविटी करोगे, साल में 12 महीने होते हैं, 1 महीने के लिए तुम्हें अलाउड है, बाकी टाइम तुम्हारा पूरा फोकस होगा एजुकेशन पे। तो क्लास 10th तक यही हुआ। एंड देन मम्मी ने रियलाइज़ किया कि हम दोनों चीज़ों को मैनेज कर सकते हैं। तो 11th में हम पहले लड़के जाते थे मम्मा से थिएटर के लिए, बट मम्मा ने धीरे धीरे बोला कि अब ये मैनेज कर सकते हैं। लेकिन 10th तक उन्होंने भी ऐसे अलाउ नहीं किया था, क्योंकि हमारे पेरेंट्स के लिए एजुकेशन सबसे इंपॉर्टेंट है। अगर एजुकेशन नहीं है तो थिएटर भी नहीं होगा, क्योंकि वो आपकी पूरी ग्रोथ होती है। जो अगर आपकी अपब्रिंगिंग के टाइम पे ही आप एक स्टेप बैक ले लोगे, एजुकेशन के नहीं लोगे, तो वो पूरा आपका प्रोसेस फ्यूचर के लिए आपको ज़ीरो कर देता है। एंड हमारा अपब्रिंगिंग बहुत ही अजीब हुई है, हम स्कूल चेंज करते रहे हैं। मैं क्लास 5th में जी कृष्णमूर्ति फाउंडेशन था सह्याद्री पुणे में, तो मैं वहाँ पढ़ी। उनका बिल्कुल डिफरेंट क्राइटेरिया था पढ़ाने का, और दिल्ली का CBSE अलग होता है। वहाँ पे क्या है कि बुकिश पढ़ाई बिल्कुल नहीं होती। अगर आपको रिवर के बारे में बता रहे हैं, वाटर के बारे में बता रहे हैं, तो आपको रिवर पे लेके जाएंगे वो, तो वो सिस्टम बिल्कुल अलग था। एंड फिर उसके बाद हम लोग राजघाट स्कूल गए वाराणसी। तो ऐसे चेंज होता रहा, क्योंकि मम्मा पापा बाहर रहते थे अब्रॉड, तो हम लोगों का मैनेज नहीं हो पाता था, इसलिए हमें रखा। वो नॉर्मली मतलब थिएटर के लिए अब्रॉड रहते थे वो लोग, तो आप लोग थिएटर किसके साथ रहते थे? हॉस्टल में रहते थे। और उसके बाद फिर जब हम लोग 2007 में शिफ्ट हो गए दिल्ली वापस, तो दादी के साथ, दादाजी के साथ जी। फिर हम बड़े हो गए थे, तो मम्मा को लगा कि आप मैनेज कर सकते हैं, इसलिए आप घर पे, तो हम दिल्ली शिफ्ट हो गए। बट यहाँ की बहुत प्रॉब्लम हुई थी, क्योंकि यहाँ का सिस्टम बिल्कुल अलग है। हमें आदत हो गई थी उस सिस्टम की, जिसमें आपको इतने प्यार से सब कुछ सिखाया जाता है, बुक से कुछ नहीं पढ़ाया जाता, ग्रोथ उसमें ज़्यादा थी। तो यहाँ पे पूरा बुक से पढ़ना, बीच में हम लोगों को ऐसा लगता था कि हम पास ही नहीं हो पाएंगे। बट फिर मम्मा ने बोला कि स्क्रिप्ट की तरह कन्वर्ट करो, तो स्क्रिप्ट में कन्वर्ट करते थे। इवन मैथ्स को भी स्क्रिप्ट में कन्वर्ट करते थे। मैथ्स को कैसे कन्वर्ट करते थे? पूरा याद कर करके कि डायलॉग है हमारा, really? शीशे के सामने खड़े होके इक्वेशन वगैरह को मतलब कि पूरा याद किया होते थे उनको। अच्छा। शीशे के सामने खड़े होते थे, डायलॉग की तरह, जैसे नरेशन बोल रहे हैं वैसे कर रहे हैं, तो वो धीरे धीरे हो जाता था। बस ऐसे ही था। तुम्हें लगता है कि तुम दूसरी लड़कियों से अलग हो? क्योंकि काफ़ी हद तक कैसे? मैं मैनेज नहीं कर पाती। मेरी क्लास में भी गर्ल्स होती हैं, उनका माइंडसेट थोड़ा अलग होता है, परसेप्शन मेरा डिफरेंट होता है। जैसे क्या? जैसे फॉर एग्जांपल आजकल के बच्चों नॉर्मल है कि सब अपना यूथ एंजॉय करते हैं, एंड मैंने नहीं किया वो सारी चीज़ें। मेरा क्रिएटिव बैकग्राउंड था, मैं कल्चरल फंक्शंस में जाती थी,
कॉन्सर्ट्स में जाती थी, कभी डांस शोज़ में जा रही हूँ, मेरा पूरा बचपन इन चीज़ों में बीता है। तो मुझे आजकल के बच्चों के बीच में थोड़ा एडजस्टमेंट में प्रॉब्लम हो जाती है। जैसे क्या, एक्सप्लेन करो उसको। मेरा फ्रेंड सर्कल भी जैसे आजकल का यूथ है उनकी तरह बन ही नहीं पाता, मैं एडजस्ट नहीं कर पाती। मेरा फ्रेंड सर्कल भी चाहे 60 इयर्स के अंकल होंगे या 40 इयर्स की आंटी होंगी, चाहे छोटे बच्चे होंगे, लेकिन जिनका इंटेलेक्चुअल लेवल मेरे से मैच करता है थोड़ा बहुत, मेरे वही बनते हैं। तुम्हें लगता है कि तुम वक्त से पहले मैच्योर हो गई हो? हाँ लेकिन अच्छा है क्योंकि मैंने जो अच्छा बहुत है। पढ़ा है। मैं अभी भी बिना बुक के सो नहीं सकती, बिना पढ़े बुक। तो क्या पढ़ती हो तुम? साइकोलॉजी से रिलेटेड या ड्रामा हो गया, लिटरेचर हो गई, ये सब। मुझे हॉरर वगैरह पढ़ना पसंद नहीं है ज़्यादा। क्यों? मुझे इंटरेस्ट नहीं आ पाता, जिससे आप रिलेट नहीं कर पाते, कुछ सीख नहीं पाते, तो उसमें इतना नहीं। जैसे आपने जो साइकोलॉजिकल ड्रामा किया वो एक था ना कि इंटरनली किसी पर्सन के फीलिंग से रिलेटेड है, तभी वो मुझे स्क्रिप्ट बहुत कैच करी थी। मेरे पास डेली बहुत सारी स्क्रिप्ट्स आती है, लेकिन वो होता है कि आपके दिल को छूने वाली स्क्रिप्ट्स बहुत कम होती है, तो इसलिए मैंने एकदम से आपकी स्क्रिप्ट को हाँ बोल दी थी। अच्छा, वो जो कैरेक्टर है, शिरीन का जो कैरेक्टर है, तुम्हारे हिसाब से मुझे शिरीन का जो एक बैकग्राउंड है वो मुझे एक्सप्लेन करो। बेसिकली हम अगर कैरेक्टर को नाम ना दे तो आज के टाइम पे हर कोई है ऐसा। बहुत लोग हैं जो अपनी इंटरनली लाइफ में बहुत ज़्यादा स्ट्रगल कर रहे हैं, उनका मेंटल, इमोशनल, फिजिकल प्रॉब्लम्स बहुत चल रही हैं, बस वो लोग मतलब उसको क्योर नहीं कर पाते, बाहर नहीं निकल पाते। एंड शिरीन के कैरेक्टर से अगर कोई भी ये फिल्म देखेगा तो उसको एक होप मिलेगी कि आप किसी भी चीज़ से रिलेट करके अपने आप को प्यार करना है, हर चीज़ आपकी सेकेंडरी है। जैसे शिरीन का कैरेक्टर है, वो एक राइटर है, वो उसमें इतना उसको ट्रॉमा झेला अपने रिलेशनशिप में, टॉक्सिक रिलेशनशिप है, उसके बाद वो अपनी बुक लिखने आती है और कैसे उसकी जर्नी चेंज होती है, एक पैरेलल क्रिएट होता है टाइपराइटर के थ्रू। तो वो ट्रांसफॉर्मेशन उसकी सेल्फ लव और सेल्फ वर्थ की जो होती है वो कोई भी कर सकता है। तो मेरे अकॉर्डिंग ये फिल्म एक इंस्पिरेशनल फिल्म भी हो सकती है, सबका अपने अपने परसेप्शंस हो सकते हैं। तुम कितना आइडेंटिफाई करती हो उस कैरेक्टर के साथ? मैं एक्टर हूँ और मुझे अलग अलग तरह के किरदार निभाने पड़ते हैं, उनका मेंटल स्टेट निभानी पड़ती है। कई बार ये होता है कि मेरी पर्सनल लाइफ में वो चीज़ें नहीं हुई हैं बट मुझे करना है, तो उसको समझने के लिए आपके पास रेफरेंसेस होने चाहिए। अगर मुझे लगता है कि अगर मैं बुक्स नहीं पढ़ूंगी तो मैं कैरेक्टर्स की फीलिंग्स कैसे समझ पाऊंगी, मुझे पता ही नहीं चलेगा कैरेक्टराइजेशन होती क्या है। और सबसे बड़ा मैंने ये अपने भोर के टाइम पे जो मेरी फिल्म थी उसके टाइम पे जाना कि कैरेक्टराइजेशन कैसे निभाई जाती है उन लोगों के बीच में रह के, क्योंकि आप दूर से जब देखते हो चीज़ें अलग होती हैं एंड जब आप पास जाते हैं तो अलग होती है। तो मैं लोगों की काउंसलिंग भी करती थी इवन अपने थिएटर में भी, तो मैंने बहुत से देखे हैं, यंगस्टर्स भी और बड़े लोग भी, कि वो बहुत स्ट्रगल कर रहे हैं, उनके अंदर होप है आगे जाने की, लेकिन रिस्ट्रिक्ट कर लेते हैं वो खुद को इमोशनली। तो वही चीज़ें हमें खुद को खोलना है, हम ही खोल सकते हैं। शिरीन के थ्रू ये सबको सीखने को यही मिलेगा कि हमारे हाथ में है चीज़ें, हम किसी चीज़ को भी पैरेलल बना सकते हैं, किसी चीज़ को भी चुन सकते हैं कि इसके थ्रू हम करना चाहते हैं। फॉर एग्जाम्पल उसने टाइपराइटर को चुना, मैं चुन सकती हूँ कि मुझे थिएटर में चैन मिलता है तो मैं थिएटर के थ्रू करूँगी, लेकिन एट द एंड करना मुझे ही है, क्योंकि लाइफ में बहुत सारे अप्स एंड डाउन्स आते हैं। ओनली वी आर द वन कि हम ही चेंज कर सकते हैं ये सारी चीज़ें। अच्छा, एक एक्टर के लिए तुम्हें लगता है कि क्या बोलते हैं, अनुभवों से गुजरना ज़रूरी होता है टू बी एबल टू डू जस्टिस टू अ सर्टन रोल? फॉर एग्जाम्पल अगर तुमने एक डिवोर्सी का रोल अगर प्ले करना है, या कोई ऐसी महिला का ब्रोकन हार्ट का रोल प्ले करना है ना, एक रिलेशनशिप वर्कआउट नहीं कर रहा है, तो तुम्हें लगता है एक एक्टर के लिए ज़रूरी है रियल लाइफ में उस प्रोसेस से गुजरना टू बी एबल टू डू जस्टिस टू दैट रोल, या वो क्रिएटिवली अपने लिए वो एक माहौल बनाकर she and he can still do justice to that situation? हाँ जी, वो अपने लिए खुद माहौल क्रिएट कर सकता है। ज़रूरी नहीं है, मैंने जैसे आपको बताया था कि कई मेरे ऐसे किरदार होते हैं कि मैंने वो नहीं निभाए होते। जैसे भोर में मेरा भूतनी का किरदार था, उसका और मेरी लाइफ का ज़मीन आसमान का फ़र्क है हमारी लाइफ में। तो ज़रूरी नहीं है कि मैं वही लाइफ जीऊँ। अगर मुझे कोई कैरेक्टर मिला है, मैं उसको क्रिएटिव फॉर्म में अपनी माइंड सेट से खुद बना सकती हूँ, सोच सकती हूँ कि दूसरों की क्या उस टाइम पे सिचुएशन होगी। अगर कोई डाइवर्सी है
तो उसकी क्या सिचुएशन होगी, किस किस तरह के स्ट्रगल्स होंगे। एंड अभी तो लाइफ सबको पता है कि अगर कोई विडो है या कुछ है, किस किस चीज़ से वो गुजरती है, बस उसको कैरेक्टर में लाने की देर होती है। तो वही है बस। अच्छा, तुम एक इंग्लिश लिटरेचर के स्टूडेंट रही हो, मैं भी इंग्लिश लिटरेचर का स्टूडेंट हूँ, है ना? तो क्या जो लिटरेचर है, एक अच्छे एक्टर को एक अच्छा लिटरेचर पढ़ना ज़रूरी है, और अगर वो एक अच्छा लिटरेचर पढ़ते हैं तो उनको अपनी कला को उभारने का जो एक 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 अपॉर्चुनिटी होता है, या है ना, वो ज़्यादा अच्छी तरीके से उसको एनरिच कर सकता है। और किस तरह का लिटरेचर आपके हिसाब से, कैसा लिटरेचर अच्छा लिटरेचर होगा, और जिस लिटरेचर को आप पढ़ना चाहोगे? लिटरेचर चाहे हिंदी की हो या इंग्लिश की हो, अगर आपको कुछ सिखा रही है तो वो अच्छी है, मतलब एक पॉजिटिव वे में कुछ आपका ग्रोथ कर रही है। अगर आप शेक्सपियर की बात करें, उनकी भी बहुत सारी है, इलियट्स की बहुत सारी पोएम्स हैं हमारे हिंदी में, रविंद्रनाथ टैगोर हैं, प्रेमचंद हैं, मंटो हैं, इस्मत चुगताई की इतनी सारी वो चीज़ें हैं, पोएम्स वगैरह, उनकी स्टोरीज़ हैं। तो हर लैंग्वेज में अलग अलग चीज़ें हैं, इट्स अप टू अस कि हम किससे क्या ग्रैब कर रहे हैं। एक स्टोरी बताओ जो तुम्हें बहुत इम्पैक्ट किया है, जिस स्टोरी ने। ओके, मंतो की, या इस्मत चुगताई की, या प्रेमचंद की, या रविंद्र टैगोर की, या किसी और की, मतलब एक स्टोरी जो कि रामकली बरतोत ब्लैट की है, उनकी मतलब उनका है द गुड वुमेन ऑफ शेजवान, उसका हिंदी अडेप्टेशन है रामकली, अमिताभ श्रीवास्तव जी ने किया था। मुझे वो बहुत रिलेट करती है, मतलब हर एक इंसान की लाइफ में दो साइड्स होती हैं, एक गुड और बैड। मेरे अंदर भी एक गुड और बैड है, आपके अंदर भी है, इट्स अप टू अस हमें कौन सी यूज़ करनी है। लाइफ में अभी बहुत चैलेंजेस होते हैं, हर जगह जाएंगे हमारे टाइप के लोग नहीं मिलेंगे, हमें बहुत चैलेंजेस होंगे, तो हमें उसमें कैसे डील करना है। जैसे ये स्टोरी है, एक लेडी की स्टोरी होती है, शी इज़ अ प्रोस्टिट्यूट, एंड उसको इतना, वो सबके लिए बहुत अच्छी होती है लेकिन उसके साथ गलत होता है, तो वो अपनी गुड साइड भी रखती है और बैड साइड भी रखती है, लेकिन किसी का गलत नहीं करती है। तो कैसे आपको मैनेज करना है वो आपके ऊपर है। तुम्हें लगता है कि अच्छे और बुरे इंसान होते हैं, या सिर्फ इंसान होते हैं? सिर्फ इंसान होते हैं, उनकी साइड्स होती है, उनकी चॉइस होती है, वो खुद से बनते हैं। अगर जैसा मेरा नेचर होगा मैं वैसे लोगों को अट्रैक्ट करूँगी। अगर मेरा नेचर है कि मैं अच्छे लोगों को अट्रैक्ट कर रही हूँ तो मेरा फ्रेंड सर्कल भी वैसा ही होगा, वैसी मेंटल लेवल का होगा। अगर मेरा है कि मैं फॉर एग्जांपल हिंदी का वर्ड मन में आ रहा है, इंग्लिश में क्या बोलूं? नहीं बोलो, हिंदी का ही वर्ड बोलो ना। फॉर एग्जांपल कोई हरामी है तो वो वैसे लोगों को अट्रैक्ट करेगा, उसकी मेरे से नहीं पटेगी। अच्छा, तो जैसे कि तुमने बोला कि एक बंदा हरामी है, तो हरामी लोगों को मोस्टली उसके फ्रेंड सर्कल में वही होंगे। नहीं, तो मेरा सवाल ये है कि क्या एक जो बंदा है वो बुरा है, वो हमेशा बुरा रहता है? हमेशा मैं मेरे ख्याल ढंग से नहीं पूछ पा रहा हूं मैं। गब्बर सिंह है, गब्बर सिंह बुरा ही है या उसके अच्छे साइड भी है? हर एक के अच्छे और बुरे साइड्स होते हैं, वही मैंने अभी आपको बताया था कि हमारी चॉइस होती है। और कई बार ऐसा होता है कि हम लाइफ में चॉइस हमारे सामने आती है लेकिन हम सोच समझ नहीं पाते कि हमें क्या करना है, तो हम बहक जाते हैं उन चीज़ों में। जब अगर बैड डायरेक्शन में गए हैं तो उसी में चले गए, लेकिन लाइफ हमें बार बार चांस देती है, हमें इंट्यूशंस आते हैं कि हमें क्या करना है क्या नहीं करना। अच्छा, एक सिचुएशन है, ठीक है, एक सिचुएशन है कि तुम जज हो, ठीक है, एक आदमी तुम्हारे सामने खड़ा है कि उसने खून किया है, ठीक है, उसने खून इसलिए किया है कि उसकी बीवी का किसी ने खून कर दिया और इसने उस आदमी का खून कर दिया। तो अब जज के सामने वो आदमी खड़ा है कि उसने खून किया है ना? तो तुम एज अ जज उसको किस ढंग से जज करोगे? क्या तुम उसको थोड़ा क्या बोलते हैं उसको, थोड़ा इजी वे में उसको लोगी क्योंकि उसके पास एक जायज़ मोटिव है उस आदमी को कत्ल करने का, क्योंकि उस आदमी ने उसके आदमी को उसका मतलब उसने बदला लिया है ना? उसकी बीवी का कत्ल किया था इसने, उसने मार दिया, उसके पास एक अच्छा मोटिव है। वो आदमी कातिल नहीं है, लेकिन उसको उस सिचुएशन ने उसको फोर्स किया खून करने के लिए, इसलिए उसने खून किया। तो तुम एज अ जज उसको किस तरीके से जज करोगी?
बेसिकली किसी को भी किसी को मारने की राइट नहीं है। अगर किसी उनकी वाइफ को किसी ने मारा है तो उनके पास वो राइट नहीं मिली है उनको कि वो उन्हें मारे। बट कई बार मेंटल स्टेट ऐसी होती है कि हम खुद ही कंट्रोल नहीं कर पाते, तो ऑब्वियसली मतलब सज़ा तो ऑब्वियसली मिलेगी उस पर, क्योंकि क्राइम तो किया ही है। अच्छा, तो तुम्हारे पास 2 ऑप्शन है, उसको 3 ऑप्शन है, उसको 2 साल की सज़ा देना, उसको 5 साल की सज़ा देना, या उसको उम्र कैद देना। तो तुम उसको कहाँ क्या कौन सी इन तीनों ऑल्टरनेटिव में से कौन सी क्या सज़ा दोगी और क्यों? ऑब्वियसली उम्र कैद तो नहीं। क्यों? बेसिकली उन्होंने किया तो इंटेंशनली है, वो ऑब्वियसली अपने मेंटली उस ट्रॉमा में होके, बट मैं इमोशनल होके शायद ये बोल रही हूँ उम्र कैद नहीं। मैं नहीं आंसर कर पाती ऐसे क्वेश्चंस को, लेकिन उम्र कैद नहीं होगी। अच्छा, तुम अपने आप को कैसे डिस्क्राइब करती हो? आर यू एन इमोशनल पर्सन? स्पिरिचुअल। यू आर अ स्पिरिचुअल पर्सन। व्हाट डू यू मीन रिलीजियस नहीं हूँ, स्पिरिचुअल। व्हाट डू यू मीन बाय आई बिलीव इन तुमने बहुत यूनिवर्स। एक डीप स्टेटमेंट मारा, मैं रिलीजियस नहीं हूँ, मैं स्पिरिचुअल हूँ। मैं प्लीज एक्सप्लेन यूनिवर्स दैट। में बिलीव करती हूँ। आई बिलीव कि जैसा आप मैनिफेस्ट करते हैं वैसा आपके साथ होता है। अगर मैं पॉजिटिव रहूँगी तो पॉजिटिव होगा, जो मैं अट्रैक्ट करूँगी वो मुझे मिलेगा। बेसिक ये फंडा है। एंड मैं किसी को ऑब्जेक्ट नहीं करती। मेरी मम्मा कृष्ण में बहुत बिलीव करती हैं, दिन रात पूजा करती हैं, लेकिन मुझे फील उनके साथ कनेक्शन यूनिवर्स के साथ होता है, बस मूर्ति के साथ नहीं होता। मतलब तुम धार्मिक नहीं हो, तुम किसी धर्म में नहीं मानती? सब एक है। सब एक है। चाहे मुस्लिम हो चाहे सिख हो, सब एक है मेरे लिए। बट तुम एक मैं सबको रिस्पेक्ट करती हूँ, रिलीजन को रिस्पेक्ट करती हूँ। डिवाइन पावर में हाँ बिलीव जी। करती हो। वो डिवाइन पावर क्या है? वो तो आज तक मुझे भी समझ नहीं आया, बट मुझे बस ये फील होता है कि कोई है मेरे साथ में हमेशा, जो मुझे प्रोटेक्ट कर रहा है। अप्स एंड डाउन सबकी लाइफ में आते हैं, मेरे भी आए। मेरी फिल्म्स को लेके कई बार आए। कई बार आप काम करते हैं, वो लेट आता है आपका काम या फिर नहीं आता, तो एज एन एक्टर बहुत डिप्रेसिंग होता है। तो आप उस स्टेट में खुद को कैसे मैनेज करते हो? तो मुझे ये लगता है मैंने उस समय अपने आप को मैनेज इसलिए कर पाई क्योंकि मेरे साथ कोई था। मैं मेडिटेट कर रही हूँ और कोई है जो मैं जिससे कनेक्ट हो पा रही हूँ, बस यही फील होता है मुझे। हाउ ऑफन इज इट जब तुम डिप्रेस्ड होती हो? बहुत कम। पहले होता था जब मेरा काम बाहर नहीं आ पाता, क्योंकि आप जब टीनेज में होते हैं तो इतना मेंटली आप प्रिपेयर्ड नहीं होते, इतना आप इमोशनली और मेंटली स्ट्रांग भी नहीं होते। तो धीरे धीरे लाइफ के चैलेंजेस के साथ एक्सपीरियंसेस आते हैं तो आप ग्रो करते हो। तो मैं अभी ये मानती हूँ कि कोई भी अप एंड डाउन आए मुझे फ़र्क नहीं पड़ता। अगर मैं ऊपर भी ब्रांड भी बन गई कोई, तभी मैं इतनी डाउन टू अर्थ रहूँगी जितनी मैं आज हूँ। क्योंकि इंसान तो इंसान होता है, आपको सीढ़ी ऊपर चढ़ना है नीचे चढ़ना है, उससे आपकी फितरत नहीं बदलनी चाहिए।